नंबर 1, उल्लू अपनी गर्दन को 360 डिग्री मोड़ सकते हैं। नंबर 2, ऑस्ट्रिच की आंख की लंबाई 2 इंच तक हो सकती है। नंबर 3, एक तितली का जीवन काल 3 दिनों का होता है। नंबर 4, बिल्ली का पेशाब में फास्फोरस होता है, इसलिए वो अंधेरे में भी चमकता है। नंबर 5, ऊंट के 3 पलके होती हैं जो कि रेगिस्तान में उड़ती हुई धूल से बचने के लिए। नंबर 6, एक गिलहरी का जीवन काल 9 साल तक होता है। नंबर 7, बंदर भी इंसानों की तरह सोचते हैं।